आज सेकंड डे है और हम लोग जैसा कि अंचल से मुन्नार के लिए निकले और हमने अंचल से मुन्नार के लिए हमने ली थी KSRTC की बस, जो कि कुछ हमें 33 रुपीज़ में उसने हमें मुन्नार उतार दिया। और पहले हमने सोचा था कि हम लोग एक लेंगे रेंटल बाइक या स्कूटी, बट मैंने पता किया तो सारी की सारी स्कूटीज़ ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, मतलब सब कुछ भी अवेलेबल नहीं है। सो नाउ हमने लिया है एक ऑटो जो कि कुछ 1000 रुपीज़ में वो हमें टॉप पॉइंट तक ले जाएगा, और उसके अलावा भी अराउंड 8 से 10 पॉइंट्स हैं जो कि वो कवर करेगा। अभी बज चुका है 12:30, तो हमने सोचा कि खाना खा लिया जाए और उसके बाद हम लोग निकलेंगे अपने ट्रिप पे। तो बने रहिएगा और हम आपको दिखाएंगे आगे क्या क्या होता है।